फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं बनाने वाली हूँ येलो टी। इसमें ये जिंजर हम ऐड करेंगे। जिंजर येलो टी हमारे हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छी है और ये इम्यूनिटी बूस्ट करती है। और येलो टी से जो वेट लॉस कम करना चाहते हैं उनके लिए भी ये बहुत ही हेल्पफुल है। अब हम इसमें डालेंगे 1 पिंच ऑफ ब्लैक पेपर, turmeric, cinnamon powder and some leaves of तुलसी। अब इसको हम 10 मिनट बॉईल करने के लिए छोड़ देते हैं। फ्रेंड्स, येलो टी बहुत आजकल ये हमारा इम्यूनिटी पावर स्ट्रॉन्ग करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल है और ये हमारा मेटाबॉलिज्म भी बूस्ट करती है। सो जो पीपल वेट लॉस करना चाहते हैं उनके लिए भी ये बहुत हेल्पफुल है। अभी हम इसको 10 मिनट्स बॉईल कर लेंगे और आफ्टर 10 मिनट्स हम इसको आफ्टर 10 मिनट्स ये कुछ ऐसा इसका जितना भी सब है इसका रस वो निकल के आ जाएगा। इसके बाद हम ड्रेनर से इसको ड्रेन कर लेंगे। और फ्रेंड्स, अगर जो इसमें लेमन भी हम ऐड करेंगे, जो लेमन पसंद करते हैं, जिनको लेमन का टेस्ट अच्छा लगता है, वो हम लेमन भी ऐड कर सकते हैं। और इसमें हम कुछ लोग जिनको थोड़ा स्वीटनेस चाहिए वो अपना हनी भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यूज़ नहीं कर रही हूँ बिकॉज़ मुझे हनी का फ्लेवर उतना पसंद नहीं है। तो जो चाहते हैं थोड़ा स्वीटनेस वो हनी ऐड कर सकते हैं। सो इट्स वेरी टेस्टी also and healthy also. Thank you friends.